मेरी पसंदीदा कविता की काव्य पाठ श्रृंखला में आज आप सुनिए हिंदी की सुपरिचित कवित्री अनु चक्रवर्ती की कविताएं। उनकी पहली कविता का शीर्षक है भाषा। सभ्यता के उद्गम से उपजी अनगिनत भाषाओं के मध्य एक ही स्वरूप है संसार में प्रेम की भाषा का। सभ्यता के उद्गम से उपजी अनगिनत भाषाओं के मध्य एक ही स्वरूप है संसार में प्रेम की भाषा का। उन्नति के अवदानों के बीच आज भी कातर मुद्रा में विलख रही है जगत में निर्मम भोग की भाषा। उन्नति के अवदानों के बीच आज भी कातर मुद्रा में विलख रही है जगत में निर्मम भोग की भाषा। प्रगति के चरम उत्कर्ष के दरमियान मोहबाए खड़ी नजर आती है लोक में अनंत दुख की भाषा। प्रगति के चरम उत्कर्ष के दरमियान मोहबाए खड़ी नजर आती है लोक में अनंत दुख की भाषा। विकास की सहयात्रा से सदैव उद्विग्न प्रतीत होती रही है जग में तृष्णा की भाषा। तरक्की के चकाचौंध की मांझ में इस जहां में अपना अस्तित्व तलाश करती नजर आती है सघन मौन की भाषा। विकास की सहयात्रा से सदैव उद्विग्न प्रतीत होती रही है जग में तृष्णा की भाषा। तरक्की के चकाचौंध की मांझ में इस जहां में अपना अस्तित्व तलाश करती नजर आती है सघन मौन की भाषा। भुवन के इस छोर से लेकर उस छोर तक सुदूर किसी भी वन अंचल के भीतर प्राथमिकताओं की मार से सिसक रही है संवाद और विज्ञान की भाषा। तरक्की के चकाचौंध की मांझ में इस जहां से अपने अस्तित्व को तलाश करती नजर आती है सघन मौन की भाषा। भुवन के इस छोर से लेकर उस छोर तक सुदूर किसी भी वनांचल के भीतर प्राथमिकताओं की मार से सिसक रही है संवाद और विज्ञान की भाषा। कोलाहल के व्यापक प्रतिरोध के मध्य रंच मात्र सुकून पा लेने की जद्दोजहद में संलग्न खड़ी है आज। कोलाहल के व्यापक प्रतिरोध के मध्य रंच मात्र सुकून पा लेने की जद्दोजहद में संलग्न खड़ी है आज अखिल विश्व के अबोध निद्रा की भाषा। रंग रूप आकार प्रकार रहन सहन खान पान आचार विचार चाहे जैसा भी हो मगर इस भूमंडल पर एक ही तरह के उद्गार व्यक्त करती है वेदना और आनंद की भाषा। कोलाहल के व्यापक प्रतिरोध के मध्य रंच मात्र सुकून पा लेने की जद्दोजहद में संलग्न खड़ी है आज अखिल विश्व के अबोध निद्रा की भाषा। रंग रूप आकार प्रकार रहन सहन खान पान आचार विचार चाहे जैसा भी हो मगर इस भूमंडल पर एक ही तरह के उद्गार व्यक्त करती है वेदना और आनंद की भाषा। इसीलिए पहले आओ बंधु बचा लें इस फानी दुनिया में स्पर्श की भाषा।
इसीलिए पहले आओ बंधु बचा लें इस फानी दुनिया में स्पर्श की भाषा, फिर बचा लें मन की तरंगों की भाषा, और फिर बचाएं संवेदनाओं और सद्भावनाओं की भाषा। इसीलिए पहले आओ बंधु बचा लें इस फानी दुनिया में स्पर्श की भाषा, फिर बचा लें मन की तरंगों की भाषा, और फिर बचाएं संवेदनाओं और सद्भावनाओं की भाषा। इसी तरह हम सब मिलकर बचा पाए शायद मनुष्य की राह पर चलकर राष्ट्र के सम्मान और गौरव की भाषा। इसीलिए आओ बंधु बचा लें इस फानी दुनिया में स्पर्श की भाषा, फिर बचा लें मन के तरंगों की भाषा, और फिर बचाएं संवेदनाओं और सद्भावनाओं की भाषा। इसी तरह हम सब मिलकर बचा पाए शायद मनुष्य की राह पर चलकर राष्ट्र के सम्मान और गौरव की भाषा, राष्ट्र के सम्मान और गौरव की भाषा। और अब सुनिए अनु चक्रवर्ती की एक और कविता। कविता का शीर्षक है आखिर एक रोज दिल डूब जाता है। प्रेमियों ने नहीं संभाले उनकी याद में पिघलते हुए दूधिया चांदनी रातों में लिखे अनगिनत प्रेम पत्र। प्रेमियों ने नहीं संभाले उनकी याद में पिघलते हुए दूधिया चांदनी रात में लिखे अनगिनत प्रेम पत्र। प्रेमिकाओं ने बड़े जतन से उम्र भर कलेजे से लगाए रखा उन पर लिखी कविताओं के संग्रह को। प्रेमिकाओं ने बड़े जतन से उम्र भर कलेजे से लगाए रखा उन पर लिखी कविताओं के संग्रह को। शोक और विशोक के मापदंडों से परे, शोक और विशोक के मापदंडों से परे प्रेमिकाएं भीजती रही नेह की फुहारों के मध्य। प्रेमी अवसर विशेष पर मौन स्वीकृति देखकर मुस्कुराते रहे अपने संवादों की कुटिलता पर। शोक और विशोक के मापदंडों से परे प्रेमिकाएं भीजती रही नेह की फुहारों के मध्य। प्रेमी अवसर विशेष पर मौन स्वीकृति देकर मुस्कुराते रहे अपने संवादों की कुटिलता पर। प्रेमिकाओं ने किसी दिन उमगते हुए उड़ेल दिया मन की सारी वेदनाओं को। प्रेमिकाओं ने किसी दिन उमगते हुए उड़ेल दिया मन की सारी वेदनाओं को। प्रेमियों ने हर बार आह्वान किया खुले मन से प्रेयसी की सारी उत्सुकताओं का। प्रेमियों ने हर बार आह्वान किया खुले मन से प्रेयसी की सारी उत्सुकताओं का। प्रेमिकाओं ने अपने भाव भंगिमाओं से कहीं भीतर गहराई में जिलाए रखा प्रेम को। प्रेमिकाओं ने अपने भाव भंगिमाओं से भी कहीं भीतर गहराई में जिलाए रखा प्रेम को। प्रेमी तटस्थ बनकर अभिनय करते रहे संभ्रांत बने रहने का। प्रेमी तटस्थ बनकर अभिनय करते रहे संभ्रांत बनने का। हजार बार मन के उखड़ने के पश्चात भी प्रेयसियों ने मन को बहलाए रखा किसी दुधमुहे बच्चे की तरह। हजार बार मन के उखड़ने के पश्चात भी प्रेयसियों ने मन को बहलाए रखा किसी दुधमुहे बच्चे की तरह। प्रेमियों के मन एक बार जो भर गए तो न देखा कभी पलटकर कोहबर की तरफ। प्रेमियों के मन एक बार जो भर गए तो न देखा कभी पलटकर कोहबर की तरफ। प्रेमिकाएं स्वर्ण चंपा से खेली रही अपनी कर्मभूमि में अपने अनुरागी सुर लय और ताल के साथ। प्रेमियों के मन
एक बार जो भर गए तो न देखा पलटकर कभी कोहबर की तरफ। प्रेमिकाएं स्वर्ण चंपा सी खिली रहीं अपनी कर्मभूमि में अपने अनुरागी सुर लय और ताल के साथ। प्रेमियों ने प्रयासहीन हाथ खड़े कर दिए निरे अभावग्रस्त परिस्थितियों के समक्ष। प्रेमियों ने प्रयासहीन हाथ खड़े कर दिए निरे अभावग्रस्त परिस्थितियों के समक्ष। हजार बार मन के उखड़ने के पश्चात ये प्रेयसियों ने मन को बहलाए रखा किसी दुधमुहे बच्चे की तरह। प्रेमी तटस्थ बनकर अभिनय करते रहे, संभ्रांत बने रहने का। प्रेमिकाओं ने अपने भाव भंगिमाओं से भी कहीं भीतर गहराई में जलाए रखा प्रेम को। प्रेमिकाएं स्वर्ण चंपा से खिली रहीं अपनी कर्मभूमि में अपने अनुरागी सुर लय और ताल के साथ। प्रेमिकाओं ने प्रयासहीन हाथ खड़े कर दिए निरे अभावग्रस्त परिस्थितियों के समक्ष। प्रेमियों ने हर बार आह्वान किया खुले मन से प्रेयसी की सारी उत्सुकताओं का। प्रेमिकाओं ने किसी दिन उमकते हुए उड़ेल दिया मन की सारी वेदनाओं को। प्रेमियों ने नहीं संभाले उनकी याद में पिघलते हुए दूधिया चांदनी रातों में लिखे अनगिनत प्रेम पत्र। और अब सुनिए अनु चक्रवर्ती की एक और कविता। कविता का शीर्षक है शहर। शहर सिर्फ शहर नहीं होते, होती हैं शामिल उनमें अनगिनत किस्से कहानियां भी। शहर सिर्फ शहर नहीं होते, होती हैं शामिल उनमें अनगिनत किस्से कहानियां भी। बसती हैं जिनमें सांसें, धक धक धड़कता है दिल। शहर सिर्फ शहर नहीं होते, होती हैं शामिल उनमें अनगिनत किस्से कहानियां भी। बसती हैं जिनमें सांसें, धक धक धड़कता है जिसमें एक दिल। सुबह गुनगुनाती हैं हर रोज जीवन राग, शामें गुजरती हैं किसी के इंतजार में, और रात उसके तो कहने ही क्या। ख्वाहिशों का लगता है हर बार यहां मजमा, शामें गुजरती हैं किसी के इंतजार में, और रात उसके तो कहने ही क्या। ख्वाहिशों का लगता है हर बार जहां मजमा। पिघलती सी सुस्त दोपहर कुछ न कुछ ढूंढते हुए यूं निकल जाती है, जैसे पुराना कोई साथी हाथ हिलाकर दूर तक ताकते हुए निकल जाता है। अक्सर रिंग रोड पर बहुत कुछ खोने या पा लेने के बाद हम अपनाने लगते हैं पूरे मन से शायद किसी शहर को। बहुत कुछ खोने या पा लेने के बाद हम अपनाने लगते हैं पूरे मन से शायद किसी शहर को। चौक चौराहे गली और गुमटियों से गुजरते वक्त न जाने कितनी बार याद आता है बहुत कुछ। चौक चौराहे गली और गुमटियों से गुजरते वक्त न जाने कितनी बार याद आता है बहुत कुछ। जीवन की आपाधापी में किसी सूरत यू टर्न की गुंजाइश यहां भी नहीं होती। शहर में सब कुछ पलक झपकते ही बदल जाता है। शहर में सब कुछ पलक झपकते ही बदल जाता है, जैसे बदलता है मौसम का मिजाज। रोशनी में नहाया हुआ शहर पुकारता है, रोशनी में नहाया हुआ शहर पुकारता है उस ओर से कभी जहां समाज के परित्यक्त लोग अपनों से दूर जी रहे हैं एक ऐसी जिंदगी जो अभिशाप है या कि है वरदान। ठीक ठीक कह पाना नामुमकिन सा है अब तलक। रोशनी में नहाया हुआ शहर,
रोशनी में नहाया हुआ शहर पुकारता है उस ओर से कभी जहां समाज के प्रतिष्ठित लोग अपनों से दूर जी रहे हैं एक ऐसी जिंदगी जो अभिशाप है या कि वरदान, ठीक ठीक कह पाना नामुमकिन सा है अब तलक। यूं तो शहर बन जाता है कई दफा हमनवा भी, लिपटने लगता है यूं हमसे जैसे कोई पुराना दोस्त गले लग जाता है। यूं तो शहर बन जाता है कई दफा हमनवा भी, लिपटने लगता है यूं हमसे जैसे कोई पुराना दोस्त गले लग जाता है। दोस्ती में यकायक जैसे कोई पुराना दोस्त गले लग जाता है। दोस्ती में यकायक कभी तो चाह कर भी किसी शहर को छोड़ नहीं पाते हम, कभी तो चाह कर भी किसी शहर को छोड़ नहीं पाते हम, और कभी तो कोई शहर बुला लेता है हमें, कभी तो कोई शहर बुला लेता है हमें आहिस्ते से आवाज देकर अपने बहुत नजदीक। क्योंकि शहर सिर्फ शहर नहीं होते, होती हैं शामिल उनमें अनगिनत किस्से कहानियां भी। क्योंकि शहर सिर्फ शहर नहीं होते, होती हैं शामिल उनमें अनगिनत किस्से कहानियां भी।